शागिर्दियत जिंदगी भर का सफर है क्योंकि खुदा एक लाभ खुदा है हमने ये कहकर आगाज किया था कि खुदा शागिर्दियत का मकसद है और अब हम यहां पर खत्म कर रहे हैं कि खुदा की जात को मुकम्मल तौर पर हम कभी भी नहीं समझ सकते इसलिए कि हम अबदियत के इस पहलू पर कभी भी नहीं पहुंच सकते तब भी हम खुदा के हुसन और जलाल के चश्मों से पीते हुए ना खत्म होने वाले दिन गुजारेंगे खुदावंद हमारी मंजिल है और खुदावंद की तरफ जाने वाला रास्ता वो है जिस पर हमने पिछली वीडियोस में जिक्र किया अब चाहे हम साहिल पे खड़े हों या अभी अपने शागिदियत के सफर का आगाज कर रहे हों, या मसीही पुख्तगी की गहराइयों में तैरने की उम्मीद कर रहे हों, हमें मजीद कुछ चाहिए और सिर्फ यीशु ही नहीं बल्कि यीशु से बहुत ज्यादा इसका प्यार इसकी तालीम और इस पर अनदेखा यकीन हम इससे मजीद चाहते हैं क्योंकि वो सिर्फ हमारे लिए नहीं बल्कि इस दुनिया के लिए बेहतरीन से भी ज्यादा है शागिदियत गहरी होनी चाहिए क्योंकि खुदा लाजवाल है वो अपनी कलीसिया को भरपूर और गहरी रफाकत में मदऊ करता है क्योंकि इसकी नेकी वाकई बेअधा है और आप कभी भी खुदा की इतः खूबसूरती को खत्म नहीं कर सकते रोमियो की कलीसिया के नाम पलूस रसूल के खत के ग्यारहवें बाब की तैतीसवीं आयत के मुताबिक हम भी ऐलान करते हैं वाह खुदा की दौलत और हमत और इल्म क्या ही अमीक है इसके फैसले किस कदर इतराक से परे और इसकी राहें क्या ही बेनिशान हैं? खुदा उनके पाक कलाम के सुनने और समझे जाने पर उसकी बरकत हो सो so, गहरी और जाम शागिर्दी की दावत सबसे पहले और सबसे अहम दावत है खुदा को देखें कि वो कौन है वो हमारी आला तरीन भलाई है खुदा आप सबको बरकत दे और हम उम्मीद करते हैं कि अगला साल आपके लिए बहुत सी बरकतें लेकर आए आमीन